गाइस, आपको निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि सब ये कहते हैं वही रेस्टोरेंट जैसा खाना और रेस्टोरेंट जैसे पकोड़े या कोई भी स्नैक हम बना नहीं सकते क्योंकि हमसे बनते नहीं हैं। लेकिन अब आपके पास आ गई है मल्टी टैलेंटेड गर्ल जो आपको रेसिपीज़ दे रही है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो दोस्तों, देर किस बात की है, जाओ और देखो रेसिपी को और बनाओ सेम टू सेम ऐसे ही रेसिपी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो दोस्तों, मल्टी टैलेंटेड गर्ल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें माय चैनल मल्टी टैलेंटेड गर्ल।